अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हुन ताहिर। आज फिर से हमारा एक छोटा सा व्लॉग शूट हो रहा है। देखेंगे आज हमारा दिन कैसे गुजरेगा, आज क्या क्या करेंगे। वैसे तबीयत थोड़ी सी डाउन है, दुआ कीजिए कि इंशाल्लाह हमारी सबकी तबीयत ठीक हो जाए। दूसरे चैनल के लिए वीडियो भी बनाना है, देखेंगे आज हमारा वीडियो बनेगा नहीं बनेगा, क्या करेंगे आज हम। चलिए आज के दिन को एंजॉय करते हैं, देखेंगे आज का दिन हमारा कैसे गुजरेगा, है ना बेटा? मदद चम्मच का है। देखिए ये है डोसे का बैटर। आज शाम में इंशाल्लाह डोसा खाएंगे हम। चपाती नाश्ते की तैयारी। चलिए अब चाय बनाएंगे। 1 2 3 4 1 2 3। देख आ जरा टकलू। देख क्या हो रहा तुझे? क्या हो रहा बेटा? आफी ची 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 देखो ची ची। पानी पीता? ची ची हाँ पानी पिया। हमरा सबको एक साथ बुखार में, एक साथ बुखार, एक साथ सर्दी, चारों जने। ले बेटा गाइस, क्या कर रहा बेटा? क्या कर रहा? तरकारी ठीक है। क्या चल रहा दोनों का है? देख देख कैसा कर रहा देखने पलिया। क्या हुई नहीं हुई? चार चपाती खाने का है जब आज स्पेशल नाश्ता। मैं खाया 4 चपाती। आप सोया नहीं बेटा? तो ऐसा रहता बा खाना खाता नहीं। चलो तो साथ में नाश्ता करेंगे। चलिए नाश्ता हमारा आ गया है। बुखार की वजह से ज़बान का पूरा टेस्ट खत्म हो गया है। अभी बारिश आ रही, बारिश कहाँ है? बारिश कहाँ है? अभी ओए नानक आफी आफी क्या कर रहा? क्या कर रहा? कॉफी
जुजू कर रहा रे बाबा, अयो जुजू कर रहा, जुजू कर रहा। चलिए दोस्तों, आज का हमारा छोटा सा व्लॉग आप सबको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब, इस वीडियो को लाइक और सबके साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।